ये है घरेलू घलेरी। आसे सूरज की तपिश ने ऐसे लेटने पर मजबूर किया है, उसे ठंडक लेनी है और ये अब खाना खा रही है। ये आम तौर पर अफ्रीका के सब्जादार जंगलात में पाई जाती हैं और ये नस्ली मादा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दे और ज्यादा मालूमात वाली वीडियोस देखने के लिए और लाइक